بسم الله الرحمن الرحيم. يجي فيها سيتي هاوسينج سكيم گجراوالا کی یہ پرائم ہاؤسنگ سکیم ہے. اس سکیم کو دکھانے کا میرا ایک مقصد ہے. مقصد یہ ہے کہ دیکھیں یہ پرائیویٹ سکیم ہے, پرائیویٹ انویسٹرز نے بنائی ہے. اب ہم نے دیکھنا ہے کہ اس کی مینجمنٹ کیسی عمدہ انہوں نے کی ہے. سرکار جو اسکیمیں بناتی ہیں ہمارے محلے گلیاں ہمارے گاؤں دیہات شہر ان میں اور اس پرائیویٹ اسکیم میں کتنا فرق ہے. دیکھیں روڈ ہے, پراپر لائننگ ہوئی ہے, لوگ پراپر اپنی لائن میں جا رہے ہیں اس لیے کہ اس پہ لائننگ ہو رہی ہے. سڑکوں پہ یہ مارکنگ ہوئی ہوئی ہے کہ جو سلو ٹریفک ہے اس نے اس جگہ سے گزرنا ہے اور جو فاسٹ ہے وہ دائیں طرف سے گزرے گی. دیکھیں 7 فٹ پاتھ پڑا بنا ہوا ہے اور فٹ پاتھ پہ گنے درخت لگے ہوئے ہیں, ساتھ نہر ہے, منظر خوبصورت ہے. لیکن جو میرا دکھانے کا مقصد ہے وہ صرف شعور پیدا کرنے کی کوشش ہے کہ دیکھیں جس سڑکوں پہ پراپر روڈ مارکنگ ہوئی ہوتی ہے وہاں ٹریفک نسبتاً ڈسپلن کے ساتھ چلتی ہے, حادثات کم ہوتے ہیں. اور جن سڑکوں کے ساتھ فٹ پاتھ ہوتے ہیں وہاں بھی حادثات اس لیے کم ہوتے ہیں کہ پیدل چلنے والے فٹ پاتھ کا استعمال کرتے ہیں اور درخت ساتھ ساتھ لگے ہوئے ہیں کہ لوگ آرام بھی کر سکیں, انوائرمنٹ بھی اچھا ہو سکے, آلودگی پولوشن سے بھی بچا جا سکے. اب آپ یہ دیکھیں کہ وہ سامنے آپ کو اشارے نظر آ رہے ہیں, حالانکہ ایک چھوٹا سا چوک ہے, ایک سوسائٹی کا ایک اپنا پرائیویٹ چوک ہے, اتنی زیادہ ٹریفک نہیں ہوتی, لیکن اس کے باوجود انہوں نے سگنلز کا اہتمام کیا ہے اس بنا پر کہ آنے جانے والے لوگ نادانستگی میں کسی حادثے کا شکار نہ ہو. تو میرا یہ کہنے کا مقصد ہے کہ اگر یہ پرائیویٹ آنر اپنے پرائیویٹ انجینئر سے اتنا اچھا کام لے سکتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ گورنمنٹ, صوبائی گورنمنٹ ہو, وفاقی گورنمنٹ ہو یا مقامی گورنمنٹ, وہ بھی اپنے انجینئر سے ایسا کام لے سکتی ہے. لیکن کرپشن جو ہے نا, کرپشن وہ ہماری ہر چیز کو تباہ و برباد کر گئی. انٹرنیشنل لیول کے یہ روڈ بنے ہوئے ہیں سوسائٹی میں, آپ کسی قسم کی تفریق نہیں کر سکتے. میرے چینل پہ یہ انگلینڈ کی بہت سی ویڈیوز پڑی ہیں, آپ دیکھ لیں جو سٹینڈرڈ ادھر اپنائے گئے ہیں تقریباً 99% سٹینڈرڈ ادھر اپنائے گئے ہیں. ہر سڑک کے ساتھ آپ کو فٹ پاتھ بھی نظر آ رہا ہے, پودے بھی نظر آ رہے ہیں, درخت بھی نظر آ رہے ہیں. تو میرا یہ دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ بھائی جان ادھر کے رہنے والے جو لوگ ہیں ظاہر ہے وہ عام لوگوں کی نسبت زیادہ امیر ہیں, تو صرف اچھی زندگی گزارنا انہی کا حق نہیں, اچھی سہولیات سے فیض یاب ہونا صرف انہی کا حق نہیں, پاکستان کے ہر شہری کا جو کسی محلے میں رہتا ہے, گاؤں میں رہتا ہے, چھوٹے شہر میں, بڑے شہر میں رہتا ہے, اس کا حق بھی ہے کہ اس کو یہ سب سہولیات ملے. دیکھیں دونوں طرف فٹ پاتھ ہیں, سڑک پراپر لائننگ درمیان میں بھی ہے جو ڈیوائڈ کرتی ہے سڑک کو, اور ساتھ کناروں پہ یلو لائن لگی ہوئی ہے. یلو لائن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس لائن سے لائن کو آپ کراس ٹچ نہیں کر سکتے. یورپ میں تو اس کا یہ ہے, ادھر بھی اس کا یہی قانون ہے. پراپر فٹ پاتھ بنے ہوئے ہیں اور پراپر سیوریج کا سسٹم بھی انہی فٹ پاتھوں کے نیچے سیوریج کا سسٹم بھی ہے. بارش کے دنوں میں نہ ادھر پانی کھڑا ہوتا ہے, حادثات نہ ہونے کے برابر ہیں صرف اس وجہ سے کہ روڈ پہ جو سائن لگے ہوئے ہیں درمیان میں بھی سائڈوں میں
और फुटपाथ बने हुए हैं, और फुटपाथ पे ये देखें कैसे खूबसूरत इन्होंने पौधे छोटे छोटे लगाए हैं। ये देखें फुटपाथ के ऊपर ये खजूर के दरख्त हैं, दूसरे शजर अशजार हैं, और सब बहुत खूबसूरत और भले लग रहा है। तो मेरे भाई, इन चीज़ों को देखकर खाली खुश होना ये मकसद नहीं है। मकसद ये है कि हमारे अंदर ऐसा शऊर पैदा हो कि हम अपने हकूक़ की आवाज़ बुलंद कर सकें। हम जिस जगह पे भी रहें, गांव में रहें, देहात में रहें, मोहल्ले में रहें, छोटे शहर बड़े शहर किसी जगह पे रहें, हमें हमारे हकूक़ का पता होना चाहिए। हमारी जब गली बनती है, सड़क बनती है, तो सीवरेज सिस्टम का मुतालबा करें। कोई सड़क बनती है तो मुतालबा करें कि फुटपाथ बनाया जाए। जब फुटपाथ बन जाए तो मुतालबा करें कि उधर रोड लाइट्स लगी होनी चाहिए, स्ट्रीट लाइट्स का प्रॉपर इंतज़ाम होना चाहिए। जब रोड लाइट्स और स्ट्रीट लाइट्स लग जाएं तो हमारा मुतालबा होना चाहिए कि उधर दरख्तों का इंतज़ाम होना चाहिए। अब ये जितनी नई सोसाइटी बन रही हैं, किसी शहर में भी कोई बड़ी बन रही है, देखें दरख्तों का प्रॉपर उन्होंने इंतज़ाम किया, पौधों का, बेल बूटों का मुकम्मल उन्होंने इंतज़ाम किया हुआ। तो ये मुतालबात जब हमारे शहरों में, हमारी गलियों में, हमारे मोहल्लों में, देहात में ये कंस्ट्रक्शन हो, तो हमें भी ऐसे ही मुतालबात करने चाहिए। तो ये छोटी सी वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि शऊर बुलंद हो, हमें भी अल्लाह ताला अपने हकूक़ के लिए जद्दोजहद करने की तौफीक अता फरमाए। तो इसी के साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। जी, मैं आज कर रहा था कि ये है सिटी ऑफ सिंह सोसाइटी। अब मैं दूसरी तरफ से एंटर हो रहा हूँ। देखें कैसा सिक्योरिटी का खूबसूरत निज़ाम है, कैमरे लगे हुए हैं, हर आने जाने वाली गाड़ी का डाटा ऑटोमेटिक मुरतब हो रहा है, गाड़ियों को ओवर स्पीड हादसा से लोगों को बचाने के लिए जगह जगह पे ऐसे शानदार स्पीड ब्रेकर लगे हुए हैं कि ना गाड़ी को कोई किसी किस्म की तकलीफ़ होती है ना सवारियों। खूबसूरती देखें, इस खूबसूरती में रोज़ ब रोज़ इजाफा होना है, क्योंकि यहाँ के रहने वाले, यहाँ के रिहायशी, इनको 2,500-3,000 रुपया पर मंथ सर्विसेज चार्जेस पे करते हैं, इसकी बिना पर उन्होंने ये सहूलियत लेनी ही लेनी है। पाकिस्तान का हर शहरी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली लाखों रुपए महाना, ना लाखों रुपए सालाना, बल्कि महाना भी हो सकता है, बहुत से लोग अदा कर रहे हैं, टैक्सेस अदा करते हैं, किसी किस्म की सहूलत नहीं। गांव में चले जाएं, देहात में चले जाएं, मोहल्लों में चले जाएं, शहरों में चले जाएं, आपको ओपन नालियां नज़र आएंगी जिनमें सारा गंद तैरता हुआ, इसे जमाल फौत हो जाती है देख। टूटी फूटी गलियां, टूटी फूटी सड़कें, रोड पे आपको कभी साइन नज़र नहीं आएंगे, फुटपाथ नज़र नहीं आएंगे, ये येलो लाइंस आपको कभी भी नज़र नहीं आएंगी। अपने गांव में, देहात में, मोहल्लों में आपको स्ट्रीट लाइट्स नज़र नहीं आएंगी, गटरों के ढक्कन खुले हुए नज़र आएंगे, हर तरफ गंदगी, ताफन, यकीन करें आलूदगी, पोल्यूशन, हर चीज़ आपको नज़र आएगी। क्यों? क्योंकि वहाँ के रहने वाले, मैं माफ़ी चाहता हूँ ये लफ्ज़ बोलते हुए, कि शौरी लेवल पर बहुत अदना सतह पर, अपने शौर को बढ़ाएं, अपने हकूक़ की तमीज़ करें, और अपने मुतालबात में वजन पैदा करें। हुकूमतों को दिन रात गालियाँ निकालने से बेहतर है ज़िम्मेदार इदारों की तरफ उंगलियाँ उठाएं। हुकूमतें 2-4 साल 5 साल के लिए आती हैं, चली जाती हैं, इदारे 75 साल से,
कायम दायम है, अल्लाह ताला इनको कायम दायम रखे, इनके पास बड़ा वसी तजर्बा है। करप्शन, नाअहली, कसलमंदी, बेईमानी, झूठ इदारों में इस कदर सरायत कर गया कि तबाह बर्बाद कर गया। काम करने वाला पीएन से लेकर हेड तक, चाय पीने के लिए, गप्पे मारने के लिए साइलिन को दुतकारने और धक्के मारने के लिए आते हैं, इसके अलावा कोई काम करने के लिए ना। जो एक आध आता है, अपने फ़राइज़ मनसबी अदा करना पसंद करता है, उसको मेरा ही नहीं पूरी कौम का सलाम होना चाहिए। देखिए भाईजान, छोटा सा चौका इशारा सिग्नल, छोटा सा राउंड अबाउट कायम कर दिया गया है। ये बंदा अब गलत है, ये देख, ये इसने गलत क्रॉसिंग की है, सिग्नल बंद है लेकिन क्रॉसिंग कर रहा, तो ये इसने गलत हरकत की। फुटपाथ देखें, सड़कें देखें, सड़कों के इर्द गिर्द फुटपाथ देखें, दरख्त देखें, लाइट्स देखें। जिन्होंने इधर नहीं चलना उन्होंने इधर भी देखे। जब कोई बंदा अपनी लेन में या लाइन में नहीं चलता तो वो दूसरों के लिए भी बदतहजीबी का बायस बनता है। यकीन करें तहजीब याफ्ता लोग जिधर भी हैं, जिधर भी रहने वाले हैं, जिस मर्जी तबके से उनका ताल्लुक है, जिधर भी तहजीब याफ्ता लोग बसते हैं, तहजीब याफ्ता बंदा जिधर भी है, वो अल्लाह की बहुत बड़ी रहमत है, क्योंकि वो लोगों के लिए खैर का बायस बन रहा है। और गैर तहजीब याफ्ता, जाहिल, मुतकब्बर, दौलत के घमंड में, वो जिधर भी है, जिस कौम से भी उसका ताल्लुक है, जिस तबके से भी उसका ताल्लुक है, वो इंसानियत के लिए बहुत बड़ी जहमत का, मैं समझता हूँ लानत का बायस है। कोशिश करें कि अच्छे लोगों की, तहजीब याफ्ता लोगों की, पढ़े लिखे बाशऊर लोगों की साफ में ख़ुद भी शामिल हो जाएं और इन्हीं की तारीफ़ किया करें, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो। तहजीब याफ्ता इंसान की क्या बात है, और जाहल मर्दूद, अल्लाह माफ़ करे सारी इंसानियत को, अल्लाह इंसाफ से निकाल दे, वो पूरी कायनात के लिए जहमत का बायस है। सब लड़ाई झगड़े फसाद फितना ये सब जोहला की वजह से, तो जोहला की तरबियत करना भी उलमा की जिम्मेदारी है, जो समझदार है वो दूसरों की है। तो ये था जी सिटी गो हाउसिंग सोसाइटी, इधर आके तो मेरे पैगाम पे गौर भी करें और दूसरों तक भी पहुँचाएँ। अल्लाह हाफिज़।